हेलो फ्रेंड्स, ये हमारी जीप है। जीप आगे चल रही है, ये और टॉयज ढूंढ रही है। देखते हैं इसको क्या मिलता है। आगे चलते चलते ये क्या, वाओ, ये जीप को क्या मिला? ये तो एक क्रेन है। वाओ, ये देखें, क्रेन कितनी प्यारी है। ये रेड है और येलो है। ये क्रेन तो ऐसे चलती है। वाओ, जीप को ये क्रेन बहुत अच्छी लगी है। जीप तो क्रेन की फ्रेंड बन गई है। ये दोनों इकट्ठे बैठे हैं तो जीप ने क्रेन को उठा के अपने पास रख लिया है। चलो चलो, हम इस क्रेन को रखते हैं अपने टॉय स्टोर में। और फिर से जीप आगे चली। वाओ, अब देखते हैं इसको क्या मिलता है। जीप जा रही है, जीप चल रही है। चलते चलते देखते हैं इसको क्या मिलता है। ये इधर को जा रही है, फिर इधर को जा रही है। ये क्या, वाह वाह, ये क्या मिला? ये तो एक कार है, ये वाइट कार है। देखो देखो जीप, ये आपकी न्यू कार है। इसके साथ आपने खेलना है। वाह, ये देखो, कार के तो डोर भी खुलते हैं। ये देखो, कार का दरवाजा खुल गया है। इधर भी कार का दरवाजा है, ये भी खुल गया है। तो जीप को ये कार बहुत अच्छी लगी है। जीप ने कार को चला लिया है। ये देखो, ये देखो, जीप कार को लेके जा रही है। कहाँ पे लेके जा रही है? ये लेके चली गई है अपनी टॉय स्टोर के पास। तो हम इस खिलौने के स्टोर में इस खिलौना गाड़ी को रख देते हैं। ये हमारे पास 2 टॉयज हो गए। तो फिर जीप हमारी वापस चली। चलते चलते अभी देखते हैं हमारी जीप को क्या मिलता है। चलते चलते देखते हैं रास्ते में क्या मिलता है जीप को। वाह, जीप दौड़ रही है, अपने लिए टॉयज ढूंढ रही है। देखो देखो, जीप को क्या मिला। ओह वाह, जीप को मिला है एक एरोप्लेन। ये एरोप्लेन ग्रीन है। जीप ने कहा, चलो चलो एरोप्लेन, मैंने आपको अपने घर लेके जाना है और मैं आपके साथ खेलूंगी, मैं आपको अपना फ्रेंड बनाऊंगी। तो एरोप्लेन ने कहा, ओके। ये दोनों अब जा रहे हैं और वो भी टॉय स्टोर के पास आ गया है। ये एरोप्लेन पीछे गया, फिर ये ऊपर उड़ा। उड़ते उड़ते सीधा टॉय स्टोर के अंदर चला गया और यहाँ पे हमारा एक और टॉय बैठ गया। देखो देखो, अब जीप क्या कर रही है। जीप तो चल रही है, उड़ के ऊपर चली गई और जीप ने देखा अपना टॉय स्टोर। जीप बहुत खुश हो रही है कि टॉय स्टोर के अंदर 1 2 3 3 टॉयज हो गए। जीप फिर से पीछे हटी और जीप ने फिर से चलना शुरू कर दिया। चलो चलो देखते हैं अभी जीप को क्या मिलता है। चलते चलते ये क्या मिला जीप को? ये तो है एक मुर्गी। वाओ, ये मुर्गी मिली है जीप को। क्या ये मुर्गी चलती भी है? मुर्गी के पीछे देखो, यहाँ पे कुछ लगा हुआ है। इसको खींच के देखते हैं कि मुर्गी चलती है या नहीं। ये मुर्गी तो बहुत चलती है। तो जीप को मुर्गी पसंद आ गई। तो फिर जीप ने मुर्गी से कहा, मुर्गी मुर्गी चलो मेरे साथ, मेरे घर चलो। मुर्गी ने कहा, नो नो नो, मैं नहीं जा सकती, मैंने नहीं जाना। तो जीप ने कहा, चलो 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 मुर्गी, हम तुम्हारे अंडे खाएंगे। चलो चलो मुर्गी, हमने तुम्हारे अंडे खाने हैं। तो मुर्गी ने कहा, नो नो, मैंने नहीं जाना। तो मुर्गी पीछे को मुड़ गई। ये देखो, मुर्गी जा रही है और मुर्गी के पर भी खुल रहे हैं। वाह, मुर्गी के पंख भी खुल रहे हैं। लेकिन जीप ने कहा, नो नो, मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगी, तुम मेरी आज से फ्रेंड हो। तो फिर मुर्गी ने कहा, ठीक है। और ये मुर्गी ने जंप लगाया और जाके बैठ गई हमारे टॉय स्टोर के अंदर। देखो, अब यहाँ पे 4 टॉयज हो चुके हैं और जीप बहुत खुश है। जीप ने फिर से जाने की कोशिश की। जीप और टॉयज ढूंढ रही है। देखो देखो देखो, जीप को क्या मिला। ये क्या है? ये भी एक और क्रेन है और क्रेन लेटी हुई है। तो जीप ने क्रेन से कहा, क्रेन क्रेन सीधे हो जाओ यार, मैंने तुम्हारे साथ खेलना है। क्रेन ने कहा, नो नो, मैंने नहीं सीधे होना, मुझे नींद आई है। और फिर क्रेन सीधी हो गई और जीप ने क्रेन को ऐसे उठाया, पकड़ा और ये दोनों दोस्त बन गए। तो हम इस क्रेन को भी उठाते हैं और रखते हैं इसको अपने टॉय स्टोर के अंदर। ये देखो, अब हमारे टॉय स्टोर में और भी टॉयज हो गए। अभी जीप ने फिर से चलना शुरू कर दिया है। जीप ढूंढ रही है जीप को क्या मिलता है। ये देखो, वाह, जीप को एक ट्रक मिला। हैवी ट्रक, कितना मजे का। लेकिन ये जीप से भी तगड़ा है। इसने जीप की बात नहीं मानी। जीप परेशान हो रही है। जीप कह रही है, प्लीज प्लीज मेरे फ्रेंड बन जाओ, प्लीज प्लीज मेरे टॉय स्टोर में चले जाओ। तो इन दोनों में फ्रेंडशिप हो गई। जीप ने कहा, मैं तुम्हें ढेर सारी कैंडीज दूंगी। तो फिर ट्रक ने जीप की बात मान ली और दोनों चलते चलते टॉय स्टोर के पास पहुंच गए। ये देखो, टॉय स्टोर में चली गया हमारा ट्रक। वाओ, अब हमारे टॉय स्टोर में ढेर सारे टॉयज हो चुके हैं। तो जीप ने इधर को जाने का प्लान किया। वो देखो, जीप किधर जा रही थी। वाह, वो देखो, जीप को क्या मिला। ये क्या चीज है? इसको जरा गौर से देखो। जीप जरा देखना देखना, ये क्या चीज है। जीप इधर गई और इसको खींच के इधर लाई। देखें, ये तो एक टॉय हॉर्स है। ये तो एक खिलौना हॉर्स है, लेकिन ये चल नहीं रहा। ये थोड़ा सा खराब हो चुका है। देखें, इसका धागा बाहर निकला हुआ है। तो इसको पीछे खींचें। ये देखें, इसके पाँव भी पीछे जा रहे हैं। फिर इसको आगे चलाएं। इसके नीचे टायर भी लगे हुए हैं। वाह, जबरदस्त, ये तो बहुत मजे का है।
हम इसके साथ खेल के बहुत खुश होंगे, है ना जीप? मज़ा आया? वाह, जीप उसके साथ खेल रही है, जीप को बहुत मज़ा आ रहा है। जीप ने इसको पीछे लेके आई और इसको भी हम उठा के रख लेते हैं अपने टॉय स्टोर के अंदर। अब हमारे टॉय स्टोर में ढेर सारे टॉयज हो चुके हैं, देखें। वाह, इतने ज़्यादा टॉयज। तो आज जीप बहुत खुश है, जीप के पास इतने ज़्यादा टॉयज हो चुके हैं, ये सारे जीप के फ्रेंड हैं। अब जीप खुद भी जाएगी टॉय स्टोर के अंदर। ये देखो, जीप ने ऊपर चढ़ना शुरू कर दिया और चलते चलते ये जीप भी टॉय स्टोर के अंदर चली गई। अब ये अपने फ्रेंड्स के पास बैठी है, अपने फ्रेंड्स के साथ खेल रही है। देखो हमारे पास कितने अच्छे अच्छे मज़े मज़े के टॉयज आ चुके हैं। वाह बच्चों, वाह, आपको बहुत अच्छा लगा ना? आप खुश हुए? ये देखो, कार भी है, एरोप्लेन भी है और हमारे पास एक ट्रेन भी है, एक और ट्रेन भी है और जीप बहुत खुश है। वाह, जीप एंजॉय कर रही है। आपको कैसा लगा? वाह।